ये तो सूरत को खाने पीने के लिए मशहूर पूरे विश्व में जाना जाता है, लेकिन सूरत में खाने पीने के साथ यहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिससे अब तक सूरत की जनता अनजान है कहीं तक। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सूरत के जो पार्ले पॉइंट विस्तार है, यहाँ पार्ले पॉइंट के जो सर्जन सोसाइटी है, यहाँ पे बंगलो नंबर 81 में एक पिछले 35 वर्षों से सूरत नेचर क्लब करके एक संस्था एनजीओ है जो कार्यरत है, जो यहाँ पे जितने भी जो ये इंजर्ड जो पक्षी आते हैं, जो सांप आते हैं, यहाँ के जितने भी जो पशु पक्षी आते हैं, उनको यहाँ पे रेस्क्यू किया जाता है और साथ में रेस्क्यू करने के बाद उनको यहाँ पे पूरी तरह से ट्रीटमेंट की जाती है। ट्रीटमेंट करने के बाद उन्हें यहाँ से नेचर क्लब के साथ साथ उनके वन विभाग के साथ ही उन्हें यहाँ पे छोड़ दिया जाता है। और जितने भी सूरत में जो भी घटना होती है जहाँ पे नेचर क्लब का जरूरत पड़ता है, उस वक्त सूरत नेचर क्लब है वो काफ़ी यहाँ पे कार्यरत रहता है। नेचर क्लब के साथ साथ यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे म्यूजियम भी बनाया गया है, जिसके बारे में जो यहाँ पे जो बर्ड लवर हैं जिन्हें इसके बारे में कुछ पता नहीं है, उनके लिए स्पेशली यहाँ पे म्यूजियम बनाया गया। म्यूजियम के साथ साथ बर्ड पक्षियों के बारे में, सांपों के बारे में, डायनासोर तक के बारे में यहाँ पे इतिहास है, जिसके बारे में सब चीज़ की जानकारी दी गई। आज हम इस दिव्यांग न्यूज़ चैनल के विशेष कार्यक्रम में हम यहाँ पे जानेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे किस किस तरह की यहाँ पे लोगों के बारे में जानकारी दी गई है। जो यहाँ के पक्षी हैं, जो डायनासोर है, सांप है, उन सब के बारे में यहाँ पे किस तरह का सब यहाँ पे संग्रह करके रखा गया और यहाँ पे लोगों को किस तरह की यहाँ पे जो जानकारी है वो दी जाती है। आइए हम जब देखते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे किस तरह का म्यूजियम बनाया गया है और इसके पीछे किन किन लोगों का हाथ है। तो अब हम इस वक्त आ चुके हैं सूरत नेचर क्लब के जहाँ भी पूरा प्रीमाइसेस है। यहाँ पे हम एक छोटी छोटी चीज़ों के बारे में जानेंगे कि यहाँ पे किस तरह का यहाँ पे काम किया जाता है और यहाँ पे किस तरह से पक्षियों को रेस्क्यू करके यहाँ पे इनकी जो देखभाल की जाती है, उसके बाद उनको किस तरह से रेस्क्यू करके इन्हें जंगलों में और कहीं जगह पे छोड़ दिया जाता है। हम इससे बात कर रहे हैं नेत्र कोदड़िया, जिसे जो यहाँ के वॉलंटियर है, और इनसे जानेंगे कि इसके बारे में कि यहाँ पे पक्षियों को किस तरह से रेस्क्यू किया जाता है और यहाँ पे किस तरह से उनकी देखभाल की जाती है। जी बताइए नेत्र जी, क्या किस तरह से काम करते हैं यहाँ? हम सर्वप्रथम हमारा केज है जो वहाँ पे हम ये 1 घंटे पहले ही कौवा आया है यहाँ पे, तो वो जो आते हैं तब वो लोग सब स्ट्रेस में होते हैं बर्ड्स लोग, तो हम उनको यहाँ पे रखते हैं क्योंकि उनको थोड़ा सा नेचर जैसा लगे और जो वो लोग शांत हो सके। फिर उनको जो इंजरी वो सब होता है उनको हम फर्स्ट एड देते हैं। बहुत ज़्यादा इंजरी होता है तो हम उसको यहाँ से पाल बर्ड हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं और वहाँ पे उन लोगों का बराबर इलाज करके वो जब ठीक हो जाता है तब उसको वाइल्ड में रिलीज किया जाता है। मैं यहाँ पे 50-60 से अप प्लस कर चुका हूँ बर्ड रेस्क्यू। और मेरा ये मानना है कि यहाँ पे जो बर्ड्स आते हैं वो सभी अच्छी कंडीशन में नहीं होते, बहुत सारे जख्मी होते हैं जो उत्तरायण के समय से जख्मी होते हैं। अब तक भी कॉल आते हैं हमको उनके कि ये बर्ड यहाँ पे जख्मी है, तो हमको कॉल आता है, हमको दिया जाता है उनका नंबर, हम उनको कॉल करके वो जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे हम जाते हैं, बर्ड रेस्क्यू करते हैं, यहाँ पे लाते हैं, उसको फर्स्ट एड देते हैं। और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो तो हम उसको ये केज में रखते हैं। फिर यहाँ से उसको बहुत ज़्यादा इंजरी हो तो हम उनको बर्ड पाल हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं और बाद में उनको वाइल्ड में रिलीज़ किया जाता है। ये जो बर्ड आप देख रहे हो उसका नाम है कॉमन कॉर्मोरेंट। ये हमारे पास कल रात को आया था, ये माले में से गिर गया है। एक भाई हमको आके ये दे गए थे क्योंकि ये बच्चा है अभी, तो ये अभी इसको हम ट्रीटमेंट देके जैसे ग्लूकोज ये सब इसको पिलाना पड़ेगा, वो हमने पिलाया है अभी। फिर ये जो खाता है वो खिलाएंगे और बाद में जब थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, उड़ने लायक, तब हम इसको वाइल्ड में रिलीज़ कर देंगे। देख सकते हैं कि एसपीसीए मतलब कि सोसाइटी ऑफ प्रिवेंशन फॉर क्रूअलिटी टू एनिमल्स जो है, तो एसपीसीए के कॉल रिपोर्ट्स की एंट्री यहाँ पे होती है। जो वन विभाग के संलग्न में हम काम करते हैं, तो यहाँ से पूरी वन विभाग को इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि कौन से कॉल्स अटेंड हुए, कौन से पक्षी हमने, कौन से प्राणी हमने रेस्क्यू किए, वो हर एक इन्फॉर्मेशन यहाँ से हम लोग फॉरवर्ड करते हैं। उसके आगे वहाँ पे अगर आप उस टेबल पे देखेंगे, लाइब्रेरी बनाई हुई है मेंबर्स के लिए। तो लाइब्रेरी का पूरा रजिस्ट्रेशन, हर एक जो बुक्स है वो यहाँ पे रजिस्टर्ड होती है। कोई भी मेंबर अगर कोई बुक लेके जाना चाहता है तो यहाँ पे ये काउंटर पे वो बुक को रजिस्टर करके ले जा सकता है और उसके नियत समय में वापस देके जा सकता है।
इसके बाद अगर उसके पीछे हम देखेंगे तो ये हमारा सेंट्रल कंट्रोल रूम सिस्टम है कि सूरत में कोई भी एरिया से हमारे ऊपर अगर कॉल आता है तो वो कॉल को हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं यहाँ से, और जो भी विस्तार में हमारे स्वयंसेवक उपलब्ध हैं उनको वो कॉल फॉरवर्ड किया जाता है। हमारा वो वॉलंटियर वहाँ पे जाके जो भी प्राणी पक्षी है उसको रेस्क्यू करके आता है। उसके उपरांत वन विभाग के द्वारा जो भी कोई नई सिस्टम्स डेवलप की जाती है उन सब सिस्टम्स का इंफॉर्मेशन यहाँ पे हमें मिलता है, और जो हमारे नेचर क्लब के स्वयंसेवक है वो बाकी वॉलंटियर्स में वो इन्फॉर्मेशन फॉरवर्ड करते हैं। नेचर क्लब सूरत को कई सारे अवार्ड्स मिले हैं, जिनमें से कुछ अवार्ड्स यहाँ पे हमने हमारे नेचर क्लब पे लगाए हुए हैं। यूएनओ के द्वारा मिला हुआ है अवार्ड, बायोनिक्स इंटरनेशनल एकेडमी के द्वारा मिला हुआ है, दैनिक भास्कर, दिव्य भास्कर एवं सार्वजनिक एजुकेशन सोसाइटी, उजास मैगजीन की तरफ से भी हमें अवार्ड्स मिले हुए हैं। सूरत शहर ट्रैफिक पुलिस की तरफ से भी हमें अवार्ड्स मिले हुए हैं। लायंस क्लब ऑफ सूरत की तरफ से मिले हुए हैं। अग्रवाल समाज से भी मिले हुए हैं। वन विभाग से भी मिले हुए हैं। अब हम नेचर क्लब के फर्स्ट फ्लोर पे आ चुके हैं, जहाँ अलग अलग प्राणियों के यहाँ पे जो स्केलेटन है, जो हाड़ पिंजर है, उनको यहाँ प्रदर्शन में रखा गया है, जिसके यहाँ पे जब भी जो यहाँ पे जो प्रदर्शनकारी जब देखने आते हैं सूरत लोग, उनको इसके बारे में बताया जाता है और इनकी जो इतिहास है कि किस तरह से ये इनका जन्म होता है, किस तरह से इनकी मृत्यु हुई है और कितने साल तक ये जिंदा थे, इन सबकी चीज़ के बारे में बारीकी से जानकारी दी जाती है। तो इस वक्त हम अभी व्यास जी है जिनको इनके बारे में जो कुछ जानकारी है हम उनसे भी बात करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे किस तरह के जो पक्षियों का जो बड़े बड़े जानवरों का हाड़ पिंजर रखा गया, उसकी क्या विशेषताएं और ये कितने साल तक जिंदा रह सकते हैं, और उनके सब बेसिक जो जानकारी है वो सिर्फ हमको बताएंगे यहाँ पे। जी अभी जी बताइए क्या है ये? ये एक्चुअली यहाँ पे जो आप देख सकते हैं, तो सबसे हमने यहाँ पे अलग अलग प्रकार के स्केलेटन्स रखे हुए हैं। स्केलेटन्स इसलिए रखे हैं क्योंकि यहाँ पे कई सारी स्कूल्स के बच्चे आते हैं इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, कई सारी स्कूल्स के बच्चे विजिट पे आते हैं, तो उन्हें हम बताते हैं कि नॉर्मली टॉर्टोइस, टेरापीन्स और टर्टल्स, ये 3 अलग अलग कछुए की प्रजाति है, तो उनके बारे में यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी जाती है। यहाँ पे कुछ स्टार टर्टल्स के शेल्स हैं जो मर चुके थे, नेचुरली मर चुके थे, तो यहाँ पे हमने उनको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए रखा हुआ है कि बच्चे आके उसको देख सकते हैं। कई लोगों के अंदर में ये एक अंधश्रद्धा है कि कई लोग गवर्नमेंट के विरुद्ध एक्टिविटीज भी करते हैं कि वो लोग घर पे कछुआ पालते हैं, तो आपकी चैनल के माध्यम से मैं एक उनको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि कोई भी प्रकार का कछुआ पालना गैर कानूनी अपराध है, वो हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कैमल, ऊंट जो होता है उसका स्कल रखा हुआ है, उसके बाद में वाइल्ड बोर का स्कल रखा हुआ है, जंगली सुअर जिसे कहा जाता है, उसके बाजू में ह्यूमन स्कल रखा गया है। नीचे अगर आप देखोगे तो मंकी का स्कल है, बराबर। आगे अगर आप जाएंगे तो हाइना का स्कल है, और इसमें जो खास करके ये जो बड़े वाले दांत होते हैं उसे कैनाइन टीथ कहा जाता है। जो दांत के ऊपर से ये सब प्राणियों के बारे में हमें पता चल सकता है कि वो शाकाहारी है, मांसाहारी है या मिश्राहारी है। तो कैनाइन टीथ का मतलब ये है कि वो मांसाहारी जीव है, क्योंकि कैनाइन टीथ जो है वो मीट काटने के लिए यूज होता है, इसलिए उनको कैनाइन टीथ कहा जाता है। तो ये मिश्राहारी जानवर है। यहाँ पे नीचे अगर आप देखोगे तो कॉमन क्रोकोडाइल का आपको स्केलेटन देखने मिलेगा। उसके नीचे अगर आप देखोगे गोट का स्केलेटन है। उसके नीचे एक ऑलिव रिडली टर्टल जो होता है, सी टर्टल है, उसका स्केलेटन है। नीचे अगर आप देखोगे तो फॉसिल्स हुए बहुत सारे नदी के फॉसिल्स, दरिया के फॉसिल्स रखे हुए हैं। तो ये सब इन्फॉर्मेशन स्कूल के बच्चों को हम देते हैं और उन्हें बड़ा ही आनंद आता है ये सब नई इन्फॉर्मेशन जानने में। ये हमने देखा कि यहाँ पे जब जितने भी जो बड़े बड़े प्राणियों के जो हाड़ पिंजर है, मानव हाड़ पिंजर है, जिनके बारे में बारीकी से हमें अभी व्यास जी ने जो जानकारी दी है, अब हम आगे चलते और देखते हैं कि यहाँ पे जो सांप है, जो बड़े बड़े जो सांप है, जहरीले सांप है और जो बिन जहरीले सांप है, उनके बारे में जानेंगे, देखेंगे और वो उनके क्या असर होते हैं और किस तरह कहाँ पाए जाते हैं, अब उनके बारे में जानकारी आगे प्राप्त करेंगे। ये जो डिस्प्ले देख रहे हैं दैट इज द फेदर्स ऑफ बर्ड। कौन से पक्षी परिंदे, उनके क्या किस तरह से पंख होते हैं वो आपको दिखेंगे। जैसे यहाँ पे इंडियन रूलर, फ्लेमिंगो, वो सब के। उसकी बाजू में है दैट इज इंसेक्ट्स एंड बटरफ्लाइज। इसमें हम लोग ने दिखाया है कि किस तरह से कौन से इंसेक्ट्स आते हैं, बटरफ्लाइज आते हैं, किस तरह से वो अंडे रखते हैं, अंडे में से मोल्ड बनते हैं, उसकी पूरी लाइफ साइकिल वहाँ पे एक्सप्लेन की गई हुई है। इसमें थोड़े स्पेसिमेंस रखे हुए हैं जो वाइल्ड में से मिले थे, उस तरह से।
इसमें आप देखें जो मैग्नीफाइंग ग्लास है, मैग्नीफाइंग ग्लास के पीछे फॉसिलाइज पीस दिखी हुई है, जो बहुत साल पहले जमीन के अंदर कुछ कारण से वो दब बरीड हो चुकी थी और बाद में वो स्टोन में कन्वर्ट हो चुकी है। तो दो साइड पे फॉसिल फीस है। ये अब हम सूरत नेचर क्लब के अब उस विस्तार में आप पहुंचे जहाँ पे लोग जो ज़्यादा जो सब सांपों से डरते हैं, लेकिन अब यहाँ पे हम जानेंगे कि किस तरह के सांप होते हैं, किस को सबसे ज़्यादा जहर होता है, और यहाँ पे अब तक कितने ऐसे सांपों को रेस्क्यू किया गया और उनके बाद में वन विभाग में छोड़ा गया, उसे हम जानकारी करेंगे स्नेहल राठौड़ जी से। स्नेहल राठौड़ जी हमको बताएंगे कि यहाँ पे किस तरह के सांप वो ला चुके हैं, रेस्क्यू कर चुके हैं, और हम उनसे जानकारी लेंगे कि किस तरह के यहाँ पे सांप अब तक आ चुके हैं। जी स्नेहल जी बताइए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने एक स्नेक वॉल पूरी बनाई हुई है। यहाँ पे सूरत में एक ये जो सारे स्नेक है, ये सूरत एंड सूरत के आसपास के एरिया में से हमारे वॉलेंटियर ने रेस्क्यू किए हुए हैं। और जो काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो स्नेक को देख के डर जाते हैं, इसलिए हमने लाइव स्नेक काफ़ी कम रखे। इसलिए हमने ये पूरे पोस्टर रखे जिसमें आप उसके इंग्लिश नेम, उसके गुजराती नेम, उसको पहचाने कैसे जाते, उसकी फोटो भी जूम करके हमने रखी हुई है। तो आप यहाँ से पूरे सारा देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक स्नेक की पूरी डिटेल दी गई है कि इसमें फॉक कौन सा है, उसके टीथ कौन से है, वेनम ग्लैंड कौन सी है, यहाँ पे आप उसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। और ये सारे जो स्नेक है यहाँ हमारे वॉलेंटियर नहीं सारे रेस्क्यू करने जाते हैं, तभी वो सारे फोटोज क्लिक किए हुए हैं। और यहाँ पे जो आप अभी देख रहे हैं वो 4 मोस्टली वेनम स्नेक कहे जाते हैं, जिसमें से फर्स्ट है कोबरा, सेकेंड है रसल्स वाइपर, थर्ड है सोस्केल वाइपर एंड फोर्थ है क्रेट। क्रेट है वो इन चारों में से सबसे ज़्यादा डेंजरस वेनमस स्नेक माना जाता है। उसमें न्यूरोटॉक्सिक एंड हीमोटॉक्सिक दोनों टाइप का वेनम होता है। और ऑल ओवर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा डेथ होने की वजह जो होती है जो स्नेक की, वो स्नेक है रसल्स वाइपर, जिसको गुजराती में खड़चीतर भी बोलते हैं। इसकी जो पैटर्न होती है, इसको खड़चीतर भी बोलते हैं। इसकी जो पैटर्न होती है वो चेन टाइप की होती है, तो इसको चेन वाइपर भी काफ़ी लोग इस नाम से भी पहचानते हैं। और उसके बाजू में आप देख सकते हैं स्पेक्टिकल कोबरा, जो कि फणियों और नाक के नाम से जाना जाता है। और ये स्नेक मोस्टली फार्म एरिया में या ऐसे एरिया में देखे जाते हैं। सूरत में भी ये काफ़ी सारे रेस्क्यू होते हैं। तो ये सब हमने देखा यहाँ पे जो ये सब स्नेक है, जहाँ पे सांप के बारे में पूरे पोस्टर में पूरे विवरण से बताया गया कि यहाँ पे किस तरह के जो सांप है जो बताए जाते हैं, और उनको यहाँ पे जो बच्चे आते हैं, यहाँ पे जो विजिटर्स हैं, उनको उनके बारे में पूरी जानकारी दी जाती है कि आगे उनके मन में किसी चीज़ का कोई डर ना रहे। अब हम आगे जाके देखेंगे कि इसके बारे में जितने जो प्राणी है, जो पक्षी हैं, इनके बारे में कितनी सारी बुकें हैं, उनके बारे में क्या क्या उनके महत्व है, वो सब हम आगे जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमने कई सारे स्केलेटन्स, हॉर्न्स और वो सब सिंग रखे हुए हैं जो अलग अलग प्राणियों के हैं। यहाँ देखते हैं कि जो पेंटेड स्टोर करके एक बर्ड है बड़ा सा, जो नदियों के आसपास देखने में मिलता है, उसका स्केलेटन है। फिर ये फ्लेमिंगो का है, जो है कि हमारा गुजरात का स्टेट बर्ड है। वल्चर्स के है, फिर डक्स है, पैरोट है, आउल है, और कई फिश भी है यहाँ पे जिसके स्केलेटन हमने रखा है। साथ में यहाँ ऊपर देखते हैं तो ये अलग अलग प्रकार के हिरन जो आते हैं उनके सिंग है। जैसे कि ये देखते हैं तो ये काड़ियार का सिंग है जो काफ़ी फेमस है सलमान खान के कारण। यहाँ बारहसिंगा है, फिर एंटेलोप्स अलग अलग है सारे। वो जो है वो हिमालयन गॉट का है। ये भी एक है जो कि हिमालयन गॉट, जो आइबेक्स के नाम से जाना जाता है, उसका है। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के जो सेल्स यानी दरिया के आसपास जो अपने छिप मिलते हैं अपने, उसके बारे में है, जो बहुत सारे हैं। जो स्नेल्स आते हैं वो अपने आप को कवच करने के लिए इसको कवच की तरह यूज़ करते हैं, घर की तरह यूज़ करते हैं। साथ में हमारे जो इकोलॉजी है उसका एक मेन पॉइंट कह सकते हैं कि कोरल्स जो पानी के अंदर रहते हैं और हमारे पानी के अंदर मिनरल्स को भी हेल्प करते हैं। अब हम सूरत नेचर क्लब के हम उस विभाग में आ चुके हैं जहाँ पे पक्षियों प्राणियों के बारे में काफ़ी बारीकी से बुक यहाँ पे जो बनाई गई है, जो रखी गई है, जिसपे जब यहाँ पे जो भी विजिटर्स आते हैं उनको यहाँ पे सब बुक के बारे में पढ़ाई करते हो, जानकारी लेते हैं कि यहाँ पे किस तरह की बुक है, उनके बारे में सब जानने की कोशिश करते हैं। तो हम इस वक्त यहाँ के जो सूरत नेचर क्लब के वॉलंटियर है उनसे जानकारी लेंगे कि यहाँ पे किस तरह की बुक रखी गई है और यहाँ पे जो विजिटर्स आते हैं वो पढ़ते हैं, उनको क्या क्या इससे फ़ायदा मिलता है। जी बताइए। यहाँ पे जो भी बुक्स हैं हमारे पास, सारी बुक्स इस तरह से बनाई है कि भाई वाइल्ड लाइफ के जो नियम है, वाइल्ड लाइफ की जो जानकारियाँ है, सारी बर्ड्स है, एनिमल्स है, रेप्टाइल्स है, स्नेक्स, सबके बारे में यहाँ बुक्स है। जब भी कोई वॉलंटियर या कोई विजिटर आता है, उनको पढ़ना है, वाइल्ड लाइफ के बारे में नॉलेज लेना है, तो पढ़ने के लिए उनको यहाँ पे बुक्स भी अवेलेबल करवाई गई है।
हमारा जो मेन मोटो है कि भाई वाइल्ड लाइफ एजुकेशन मिलना चाहिए लोगों को, तो उसके लिए जो भी हमसे हो सकता है, जैसे कि एक लाइब्रेरी हो, कहते हैं कि पुस्तक जो है वो सबसे बड़ा टीचर है किसी की भी जिंदगी के अंदर, तो इसी तरह हमने इतनी सारी बुक्स रखी है कि भाई सबको हर एक पॉइंट पे पढ़ाई कर सके, एजुकेशन नॉलेज पे मिले। यहाँ पे कई सालों पुरानी बुक्स है, जैसे कि 100 साल पुरानी भी है, 150 साल पुरानी बुक्स भी है। कौन से प्राणी की सबसे ज्यादा बुक रखी हुई है, मतलब किस हर एक प्राणियों के लिए है, मतलब एनिमल्स के लिए भी है, बर्ड्स के लिए भी है, नेचर के ऊपर भी है, नेचर को किस तरह से बचाया जा सकता है और पहले नेचर किस तरह से था वो भी बताया गया है इसमें। यहाँ पे देख सकते हो जो सारी बुक्स है जो सूरत गुजरात के रिलेटेड और इंडिया के रिलेटेड वाइल्ड लाइफ के ऊपर है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो बर्ड्स की है, फिर यहाँ पे देख सकते हो ट्रीज की है, बर्ड्स की है, ह्यूमन की है। जैसे आप एनवायरमेंटल कैसे उसको प्रोटेक्ट कर सकते हो एनवायरमेंट को, ऐसी है। फिर एनिमल्स के ऊपर है जो आप यहाँ पे भी देख सकते हो, सारी बुक्स हमने कलेक्ट की हुई है। और ये सारी बुक्स हमारे नेचर के रिलेटेड, एनिमल्स के रिलेटेड, रेप्टाइल्स के रिलेटेड, इंसेक्ट्स के रिलेटेड है सारी बुक्स, और एनवायरनमेंट को कैसे बचाया जा सके उसके रिलेटेड भी है सारी बुक्स। अब हम सूरत नेचर क्लब के हम बर्ड हिस्ट्री विभाग में आ चुके हैं, जहाँ पे हम अब जो अलग अलग प्रकार के जितने भी बर्ड्स हैं, पक्षी हैं, उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि इनका दिनचर्या कैसे रहता है, ये किस जगह पे ज़्यादातर पाए जाते हैं, कहाँ रहते हैं ये, और इनका किस तरह का यहाँ का रहने का जो है वो तरीका है, वो हम सब लोगों को बताएंगे। और यहाँ पे जो हमारे वॉलंटियर है नेत्र कोटड़िया जी, हम इनसे भी जानकारी लेंगे कि किस तरह के इनका जो दिनचर्या होता है और किस तरह की इनकी जो लाइफस्टाइल जीवन श्रेणी होती है वो किस तरह से अपना जीवन व्यतीत करते हैं, हम इनसे सब जानकारी लेंगे। जी जो आप यहाँ पे पीछे देख सकते हैं जो सारे बर्ड्स है और यहाँ पे थोड़े बहुत एनिमल्स है, ये सारे हमने सूरत में ही रेस्क्यू किए। हमारे वॉलंटियर रेस्क्यू करके आए, और जो जी नहीं पाते उनको हमने, वो रेयर स्पीशीज होती है, उनको हमने स्टफ़ करके रखा है। ये कोई मारे नहीं गए, ये अपने आप ही नेचुरली इनकी डेथ हुई है। और बहुत सारे रेयर बर्ड्स है तो उनको हमने स्टफ़ करके रखा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सूरत में पाने जाने वाले बहुत सारे बर्ड्स हैं, जैसे कि वहाँ पे देखें तो आपको ग्रेटर फ्लेमिंगो देखने को मिलेगा, और ऊपर देखेंगे तो आपको पेरेग्रीन फाल्कन देखने को मिलेगा जो इंडिया का सबसे फास्टेस्ट बर्ड है। फिर नीचे देखेंगे तो पर्पल हेरन मिलेगा, और यहाँ पे देखेंगे तो एनिमल में जो आती है एक टाइप की कैट, जिसको हम बोलते हैं जंगल कैट, जो जंगल में पाई जाती है। और वहाँ पे पेड़ के बीच में आप देखेंगे लिपटा हुआ, उसको बोलते हैं पॉकेट मंकी। तो ये भी सूरत में ही हमको रेस्क्यू मिला था और हमने सूरत से ही रेस्क्यू किया है। जो आप ये देख सकते हो स्केलेटन, वो बेबी ब्लू व्हेल का नीचे का जो जबड़े का पोर्शन है उसका स्केलेटन है। ये डुमस के दरिया में से हमको मिली थी। फिर आपको यहाँ पे देख सकते हैं जो लकड़ी हमने रखी हुई है उसमें से ये पता चलता है कि ये इस टाइप में से साइंटिस्ट लोग को गिनते हैं कि कितनी पुरानी है, और ये काला काले जो धब्बे होते हैं उससे पता चलता है वहाँ पे कितनी बारिश हुई थी या कितनी गर्मी हुई थी। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वॉल पे जैसे कि हमने सारे सी जो समुंदर बोलते हैं हम उसकी चीज़ें रखी हुई है, फॉसिल्स रखे हुए हैं उनके। यहाँ पे स्टार फिश का भी फॉसिल है एक टाइप का। और नीचे देखेंगे तो डायनासोर के एग है, और ये साइड आप देखेंगे कि तो यहाँ पे डायनासोर के एग्स है जो अभी फॉसिल बन चुके हैं, बहुत पुराने इसलिए ज़मीन पे दब के। और यहाँ पे देखेंगे कि तो डायनासोर के राइट थाई का बोन है जो वो भी फॉसिल बन चुका है, बहुत पुराना है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं तो फिश है, शॉ फिश और एलिगेटर फिश है जो लोग अपने आप का घर पे भी बहुत पालते हैं। एलिगेटर फिश, शॉ फिश कोई नहीं पालता। फिर यहाँ पे देखेंगे तो आपको ये डॉल्फिन का स्केलेटन मिलेगा। जो डॉल्फिन होती है वो भी सूरत डुमस से ही मिली थी हमको, उपराट दरिया से। फिर यहाँ पे देखेंगे तो आपको दिखेगी कि स्टिंगरे जो फिश होती है जो समुंदर के नीचे रहती है एकदम, वो आपको दिखने को मिलेगी। और ये यहाँ पे जो आप छिपकली जैसा देख सकते हो उसको बोलते हैं इग्वाना, जो यहाँ पे नहीं पाई जाती है, वो बाहर की है। और बाहर लोग उसको अब अपने पालतू के पेट तरीके के पालते हैं। तो उसकी डेथ हुई है तो हमको उसको स्टफ़ करके रखा है, और उसको सबको जो पता चले कि कैसा आता है उसके लिए हमको उसने स्टफ़ करके रखा है।
जी, तो ये हमने देखा सूरत नेचर क्लब के बारे में, जहाँ पे बहुत सी ऐसी सारी चीज़ें जो अभी हम पूरा तो नहीं बता सके, लेकिन हमने कोशिश की कि हमारे दर्शक मित्रों को हम बहुत सी चीज़ें बता सके जो अब धीरे धीरे लुप्त होते जा रही है। जैसे डायनासोर के अंडे, जो व्हेल का जो हाड़ पिंजर था, जो यहाँ पे इतना सुरक्षित रखा गया लोगों के लिए, ताकि लोग यहाँ पे आए और उनके बारे में जानकारी ले सके। अब इससे बारे में बात करेंगे गोल्डी जी से, जो गोल्डी जी यहाँ के जो कमेटी के मेंबर है, इन्होंने किस तरह से सब कुछ चीज़ को संभाल के रखा हुआ है और आगे का भविष्य लोगों के बीच जो पुरानी चीज़ें हैं जो धीरे धीरे अब गायब होती जा रही है, वो किस तरह से इनको लोग बचा के रखेंगे और जो आज के आने वाली जो पीढ़ी है उनको किस तरह से चीज़ के बारे में जानकारी देंगे। आइए हम इनसे खुद बात करते हैं कि इनका क्या कहना है इस बारे में। जी गोल्डी जी बताइए। जी, नेचर क्लब का फॉर्मेशन हुआ था 1985 में, और 1985 में फॉर्मेशन हुआ था। 35 साल पुरानी हमारी ऑर्गेनाइजेशन है। हम लोग 35 सालों में ज़्यादातर हमारा एम्फेसाइज, मतलब मेन उद्देश्य रहता है कि पर्यावरण को किस तरह से बचा सकते हैं। तो बचाने के लिए हम लोग कई प्रयास करते हैं। जैसे बच्चों स्कूल्स के आते हैं यहाँ पे, हर हफ्ते में 3 से 4 स्कूल के बच्चे आते हैं और हमारे नेचर हिस्ट्री म्यूजियम की विजिट करते हैं। और यहाँ पे आके कई बच्चे तो ऐसा भी बोलते हैं कि हमने ये हमारे जीवन में पहली बार देखा, अगर यहाँ पे देखने नहीं मिलता तो हमको कभी देखना ही नहीं मिलता। तो यहाँ पे बच्चे आते हैं, सीखते हैं और काफ़ी कुछ आगे सीख के जाते हैं। और हमारा मुख्य उद्देश्य एक ही रहता है कि ये यहाँ पे देख के उनको पर्यावरण के नज़दीक किस तरह से लेके आ सकते हैं, उनको पर्यावरण जागृति संरक्षण में किस तरह से जोड़ सकते हैं, वो हमारा मुख्य उद्देश्य रहता है। 35 सालों में बहुत सारी तकलीफें आई, बहुत सारे पर आते हैं, उसमें से सीखते रहते हैं नया नया, और काम होता रहता है। जब अच्छा काम करने निकलते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ में जुड़ते रहते हैं और तकलीफ आती वो भी निकल जाती है। ये है गोल्डी जी, जिनका कहना है कि जब 1995 में इस सूरत नेचर क्लब की शुरुआत हुई, तब ये गुजरात का पहला ऐसा नेचर क्लब था जहाँ ये म्यूजियम और जो पक्षी प्राणी उनके बारे में जो डीप स्टडी है वो यहाँ पे की गई है और लोगों को उसके बारे में बताया भी जा रहा है। आगे आने वाले दिनों में भी ये सूरत के जाने के लिए काफ़ी फायदेमंद भी होगा। जो यहाँ पे जो बर्ड लवर है, जो नेचर लवर है, उनके बारे में यहाँ पे काफ़ी वो जानकारी भी ले सकेंगे, जिसके लिए एक अच्छी जगह है जो सूरत में, जो अभी तक शायद यहाँ और कहीं ऐसी जगह बनी नहीं है। तो एक बार आप यहाँ आना जरूर देखें कि किस तरह से यहाँ पे जो भी इतिहास है प्राणियों के बारे में, पक्षियों के बारे में, काफ़ी उसे खूबसूरती से यहाँ पे पेश किया गया है। कैमरामैन मुकेश गुरु के साथ सूरज मिश्रा, दिव्यांग न्यूज़, सूरत।